What are you coming? Come. Sit. Don't tell people you have fever. It's a conference. पहले तो I think Aditya ji को आज थोड़ा सा fever हो गया है जो सच बात है थोड़ा सा नहीं काफी high fever हो गया but he still come so we are very grateful to him correct and 7 days बाकी है फिल्म के release के लिए yeah exactly हमारे सबके ज़िंदगी में सबसे बड़ी फिल्म है ये बहुत ही excited that's true बहुत excited है nervous है everything anxious है हमने फिल्म अभी तक देखी नहीं है देखी नहीं इसीलिए but I think in general मतलब इतनी बड़ी फिल्म है और इतना बड़ा कास्ट है expectations बहुत है बहुत है अब तक जो भी कुछ आया लोगों ने बहुत प्यार दिया and hopefully on the 17th when they see the film आप सबको भी बहुत अच्छा लगेगा I think रिस्पॉन्सिबिलिटी हमेशा रहती है जफर बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर रहा है मेरे ज़िंदगी के लिए बहुत ही अहम कैरेक्टर है ये बोलते हैं जफर की बोली है बंदूक की गोली तो जफर का ख्वाब है कि 17 को पिक्चर आपको पसंद आए एंड आई होप आई हैव डन जस्टिस टू जो अभिषेक का विजन है जो डायरेक्टर का विजन है करण एंड साजिद सर एंड फॉक्स के जो होप्स है फिल्म पे होप वी कैन ऑल आई थिंक यू डेफिनेटली डन इट वरुण ने बहुत हार्डवर्क किया इस रोल के लिए ही इज़ डन सम रियली ग्रूलिंग थिंग्स फॉर दिस फिल्म for example Kargil he shot in minus two degrees shirtless scene he's done saying his dialogues ek bullfight kiya hai jiske liye usne bahut mehnat karni padi usko so I am sure it'll all pay off All been so positive actually बहुत ही positive reaction feedback मिला है ना सिर्फ industry के लोगों से but you know इतने सारे जो fans हैं इतने सारे लोग जो movies के शौकीन हैं उन्होंने कहा है कि ऐसी film हमने बहुत समय से नहीं देखी है and जो grandeur जो मतलब magnificence है जो trailer में दिख रहा है I think वो बहुत time से नहीं देखा so it's all been really positive बहुत लोगों के industry के लोगों के messages भी आए हैं calls भी आए हैं And everyone's really excited, so our excitement is also growing because of that. But I think Kalank is a film where more than the industry, we all want that the audience to like it first. The industry is obviously important for everyone, but that is something which, you know, when it comes to such a big film, we have made it for the audience, for the whole country, for the people who will see it, for them. So I have a lot of hopes from many different parts that they like the film. Alia and Dharma, you started and Dharma ki pehli sabse badi budget wali film hai. For us, yeah. Budget wise. Yeah, it is. I think just tarah ke the vision the director had, the way he wanted to mount the film, it required a certain extended budget which probably we you know did not have earlier. But I also feel like that's why it's a very big cast. It's, you know, there are a lot of other actors, you know, all the actors coming together. And it's not just the four of us, even apart from Madhuri ma'am and Sanjay Dutt, you know, we also have Kunal Khemu in the film. We also have Kiara in the film. All the actors are coming together to create this world because I think everybody was very inspired by the director's vision. So hum usi ke saath chal rahe and, you know, sometimes when you have to kind of mount that scale, you do require that sort of budget. My question is to Aditya, Sonakshi and Alia. Varun ko marketing chijes kaha jata hai. Unko humne kaha tha jab to wo bole the ki unko badnaam kiya ja raha hai. But why is it so that Varun is called the marketing genius of films? I think because he's very passionate about it. And there's no badnami in this. I think it's in fact, it comes very naturally to him. Wo marketing enjoy karta hai, and I think he's got a very positive energy, and he tries to, you know, it's a very positive way he markets all his films, and he's just excited for the audience to go and see them, and that translates. And that's why they react to him also when he markets. I think he's gifted. Huh? I think he's gifted when it comes to marketing and बहुत कम लोगों को वो foresight होता है कि एक film को कैसे पेश किया जाए जिस तरह से वो एक मजेदार तरीके से सबका interest correct तो you know बांध के रखता है I think that's very very nice Varun we are sorry we are very proud of you thank you
you all four have been like you all four have done many good movies and with big stars, but this time you are doing a multi-star film, and also we have Madhuri Dixit and Sanjay Dutt. यू नो एक खासियत ये फिल्म के बारे में ये है कि इन इस फिल्म के जो निर्देशक है अभिषेक वर्मन, इट्स अ सेकेंड फिल्म, इज़ अ वेरी यंग डायरेक्टर जिन्होंने इतनी बड़ी फिल्म बनाने की कोशिश की है. जो प्राइमरी स्टारकास्ट है इस फिल्म की, विच इज़ वी फो आपके सामने है, ऑब्वियसली दर माधुरी मैम एंड संजय सर हुआ लाइक द पिलर्स ऑफ दिस फिल्म, बट वी फो आर प्रीटी मच यंग एक्टर्स. एंड आई थिंक अभी तक हम में से कोई भी सुपरस्टार नहीं बने. ऑब्वियसली आई थिंक सोनाक्षी इज़ हैड वेरी वेरी बिग हिट्स ऑब्वियसली, बट नो ऑब्वियसली यू हैव यू बीन पार्ट ऑफ वेरी बिग फिल्म्स, बट आई एम जस्ट सेइंग दैट ऑल ऑफ अस कलेक्टिवली टुगेदर दिस इज ऑल आर करियर्स बिगेस्ट फिल्म इन टर्म्स ऑफ बजट, इन टर्म्स ऑफ स्केल. तो एक तरीके से एज यंग एक्टर्स दिस इज प्रेशर ऑन ऑल आर शोल्डर्स दैट वी हैव टू डिलीवर नाउ. And we have to showcase that we can be part of magnum opuses. हम लोग भी वो deliver कर सकते हैं, audience accept कर सकते हैं, and with a young director. ऐसा नहीं कि director ने भी 5-6 film बना ली है. It's his second film. You have to understand. And hero film का हमेशा director ही रहता है, उसका vision है. So this is, और अभिषेक ज़्यादा बोलते नहीं है, but hopefully after Kalank you all will know the name Abhishek Verma. सर अभी जो बात आपने कही ना, आप बस जले पे नमक छिड़क रहे हो. डांस मैंने नहीं किया है इस फिल्म में अनफॉर्चुनेटली, जितना भी मैं चाहती थी. सत्या का कैरेक्टर ही ऐसा है कि जो सिचुएशन में वो है वो सॉन्ग एंड डांस का हिस्सा नहीं बन पाई, बट आलिया ने डांस किया है माधुरी जी के सामने, एंड आई थिंक दैट वुड हैव बीन अ सरियल एक्सपीरियंस फॉर हर, बिकॉज हर एक्ट्रेस कभी ना कभी उन्होंने माधुरी मैम को यू नो सो मच आइडलाइज किया है. करेक्ट, हमें इतनी रिस्पेक्ट है उनके लिए, एंड मैं बस इस बात से खुश हूँ कि आई एम यू नो आई हैव डन अ फिल्म विद हर इन माय लाइफ टाइम, एंड टू बी अ पार्ट ऑफ द सेम फिल्म एज हर इज अ कंप्लीट ऑनर. वेल आई थिंक एज सोना सेड, एवरी एक्टर, एवरी यंग गर्ल हैज आइडलाइज माधुरी मैम इन सम वे और द अदर, विद हर ग्रेस, हर डांस, even her smile. And it was very very encouraging for me to have her present there, actually smiling at me, and actually supporting me, you know, whenever I was feeling a little nervous. It's something definitely I'll remember for the longest time, and a process that I've learned a lot from in my life. Kya reaction tha aapko malum pada ki aapko Madhuri ke sath dance karna hai? Well, pehle to ek relief mehsoos hua ke wo mere sath nahi dance kar rahi hai, phir थोड़ी सी डर भी गए क्योंकि डांस नहीं करे पर वहाँ पे उनको खड़े रह के मुझे देखना था, तो देन आई गॉट कन्फ्यूज के व्हाट्स वर्स, आई डोंट अंडरस्टैंड. बट रिएक्शन तो ऑब्वियसली आई वाज ग्रेटफुल टू बी ऑनेस्ट. ये अपॉर्चुनिटी आई हैड टू कुड ओनली थैंक अभिषेक, दैट थैंक यू फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी टू ए वर्क हार्ड ऑन माई सेल्फ एंड ऑल्सो शेयर दिस आइकॉनिक मोमेंट विद माधुरी मैम, यू नो, इन अ सॉन्ग लाइक दिस. बहुत सारे ऐसे किरदार हो पर मैं तो लेखक नहीं हूँ तो आई डोंट नो, दे'ल हैव टू कम टू मी, बट आई एम श्योर देर आर सो मेनी यू नो अमेजिंग राइट नाउ, लाइक द वर्ल्ड इज आवर ऑयस्टर, लाइक एनीथिंग, देयर सच डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ फिल्म्स बीइंग मेड, सो या देर सो मेनी मोर अपॉर्चुनिटीज. म्यूजिक इज अमेजिंग, कीपिंग इन टर्म्स लाइक वेयर वी आर सेट इन द 1940s. बहुत रियल स्कोर रिकॉर्ड किया है प्रीतम सर ने, अरिजीत संग टू अमेजिंग सॉन्ग्स जो टाइटल ट्रैक है, एंड फर्स्ट क्लास. आई थिंक इवन श्रेया घोषाल द्वेशी संग घर मोरे परदेसी एंड तबाह हो गए इज अनबिलीवेबल. ऑल्सो आई हैव टू गिव क्रेडिट टू ऑल द सिंगर्स, द प्रोग्रामर्स, प्रीतम दा, अमिताभ भट्टाचार्य. आई थिंक बहुत वक्त के बाद एक ओरिजिनल एल्बम आए, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे इंडस्ट्री के लिए कि ऑब्वियसली एक ट्रेंड है रीमिक्सिस का जो चलते हैं और चलना चाहिए उसको भी, बट एट द सेम टाइम ओरिजिनल म्यूजिक को भी रहना चाहिए. और अब हमारी एल्बम चल रही है, अगर आप देखो in all the charts 1, 2, 3 all the songs have picked up, which is amazing, you know, and it's a musical film after a long time,
हमारी फिल्में इसके लिए जाने जाते हैं कि हम लोग म्यूज़िक और डांस के साथ बहुत अच्छा करते हैं और कहीं ना कहीं इंडियन सिनेमा बहुत नई चीज़ें भी कर रहे हैं, बट जो हमारा स्ट्रेंथ है, जो हमारा गढ़ है, वो म्यूज़िक और डांस हमेशा से रहे हैं, बिकॉज वी डू दिस बेटर देन द वेस्ट. So that's what's going to come your way. You're going to see a complete Hindi film for everyone. So actually, आपके लिए कितना difficult है दबंग की shooting कर रहे हैं, जो look काफी popular हो रहा है, बहुत खूबसूरत लग रही है आप. तो दोनों चीजें promotion करना कलंका और बार-बार यहाँ, तो दोनों चीजें कैसे balance कर रही हैं? I think मैं ये style of working पे वापस जा रही हूँ. मैं कुछ साल पहले यही करती थी, एक फिल्म की शूट होती थी, दूसरी की प्रमोशन होती थी. बहुत टाइम के बाद मैं ये वापस कर रही हूँ, तो इट्स अ गुड फीलिंग. बिजी रहना चाहिए. एंड दोनों फिल्में बहुत स्पेशल है मेरे लिए. दबंग से मेरी शुरुआत हुई थी, कलंक इज़ माई लेटेस्ट फिल्म आफ्टर 9 years. तो दे आर बोथ वेरी वेरी स्पेशल. तो जब आप किसी चीज़ को इतना यू लव व्हाट यू आर डूइंग, तो वो काम नहीं लगता. इट्स पैशन. बहुत अच्छा, बट उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, अभी कलंक के बारे में. ये काफ़ी चैलेंजिंग था, क्योंकि राइट, आई हैव नेवर प्लेड अ कैरेक्टर लाइक दिस बिफोर. पहली बात तो ये कि एक पीरियड फिल्म है, दैट्स अ फिल्म, आई हैव नेवर डन अ पीरियड फिल्म बिफोर. तो उस चीज़ को समझना काफ़ी मुश्किल था. आई ट्राई टू डू एज मच रिसर्च एज आई कुड. काफ़ी फिल्में देखी पुरानी, किताबें पढ़े. माई कैरेक्टर्स, हमारी फिल्म जो है 1940s में सेट है, और उस टाइम की पॉलिटिक्स से भी थोड़ा सा कंसर्न है, और मेरा कैरेक्टर उस टाइम की पॉलिटिक्स को लेके काफ़ी वेल इन्फॉर्म्ड था. तो उसके बारे में काफ़ी रिसर्च किया था मैंने, बिकॉज आई हैड टू फील समवॉट कॉन्फिडेंट अबाउट प्लेइंग दिस कैरेक्टर. आई हैड टू डू ऑल ऑफ दैट, एंड स्टिल आई नेवर फेल्ट प्रिपेयर्ड. एंड आई थिंक एज एन एक्टर, वो एक अच्छा फीलिंग है जब आप अनश्योर हो आपके काम को लेके, व्हेन यू आर नॉट श्योर वेदर व्हाट यू आर डूइंग इज वर्किंग और नॉट. एंड दैट्स द फीलिंग आई हैड थ्रू आउट दिस फिल्म. आई थिंक ये बहुत रिलेटेबल है. एक तरफा प्यार जो होता है, जहाँ आप किसी से प्यार करते हो और वो इंसान आपसे प्यार नहीं करता है, यू कान बी विद दैट पर्सन, यू नो, वी नो दैट. बट कभी कभी प्यार दोनों तरफ से होता है, एंड बोथ पीपल लव ईच अदर एंड दे स्टिल कान बी विद ईच अदर. सो वो ये सब जो चीज़ें होती है, आई थिंक मेक वेरी इंटरेस्टिंग. ये सिचुएशंस आज के टाइम में होता है. इटर्नल लव डज, पहले जब ये प्रश्न मेरे को पूछा था तो इवन आई वाज थिंकिंग, बट देयर आर सो मेनी स्टोरीज वी रीड, यू नो, होल डे वी कीप रीडिंग इन द पेपर, यू हियर ऑफ लोग प्यार के लिए क्या क्या नहीं करते यार आजकल. और हमेशा करते रहेंगे, बिकॉज दैट इज वॉट मेक्स अस ह्यूमन. एंड आई थिंक लव इज लव. हमारा ये जो इटर्नल मींस व्हाट, फॉरएवर, लाइक अंटिल दैट यू, the day that you are alive forever and ever, even after you are probably dead and gone. But jab aap pyar karte ho to aap pyar karte ho, then there's no thing of mai kam, 10% kam, 20% zyada. In your heart or in your life, when you feel true love, it always feels like eternal love. Aur har character, this word eternal love, I think ye har character ke sath linked hai. कहीं ना कहीं ये हर कैरेक्टर के साथ, इट मेक सेंस. हर कैरेक्टर का प्यार अलग है फिल्म में, और हर कैरेक्टर एक अलग जर्नी का एक अलग स्ट्रगल है फिल्म में. एंड बट इट ऑल कल्मिनेट्स इनटू इटर्नल लव एट द एंड ऑफ द डे. लास्ट क्वेश्चन, आप अपने फर्स्ट क्लास मोमेंट्स जानना चाहेंगे ड्यूरिंग द शूट. फर्स्ट क्लास मोमेंट वरुण, और मेरा फर्स्ट क्लास मोमेंट अपने सुबह के 4:30 बजे शुरू होता था जब शूटिंग पैकअप होता था. एंड वी वुड, हम लोग जाते थे होटल और फोन पे, हम लोग 4:30 बजे तो पैकअप नहीं होता था, मतलब 4:30 बजे हम लोग ऑर्डर कर लेते थे. लत्तू के सेट पे तो होता, लत्तू खेरा पे होता अपना. हां, हम लोग रोज पैकअप के बाद हम लोग फ्राइड अंडा, सॉसेजेस, ब्रेड बटर, कोको पॉप्स खाते थे, साथ में खाते थे. आदि इधर बैठते थे, मैं इधर, साथ में खाते थे और फिर निकलते थे. तो हम लोग ने ब्रेकफास्ट बहुत किया साथ, बहुत ज़्यादा किया, बहुत ज़्यादा किया. हाँ, ये फिल्म आई डोंट आई थिंक honestly dancing with dancing in front of mom. I think yeah, I think my ghar more parde se moment will be my most first class. My first class moment was this film only, I think. Okay, so that's film making is a different process altogether, and then uske baad film release hona wo ek alag process hota hai. Ek film aa rahi hai PM Narendra Modi ke upar, but election commission has like put a hold on that film till the time election is out. As a Bollywood fraternity, what do you guys have to say?
आई थिंक एज फार एज वैन थिंग्स इन्वॉल्व द इलेक्शन कमीशन एंड क्योंकि इलेक्शन आ रहे हैं वी हैव टू रिस्पेक्ट दीज प्रोसेस एंड वील लेट इट बी इफ ऑब्वियसली इट्स पार्ट ऑफ आर फ्रेटर्निटी अगर फ्रेटर्निटी के साथ इफ एनी ऑफ अस गेट अ कॉल इफ यू नीड टू हेल्प आउट वी विल ऑब्वियसली बट वी ऑल हैव टू वी हैव टू रिस्पेक्ट द ज्यूरिसडिक्शन एंड द लॉ So I think whatever the law decides has to work. Actually it feels very surreal ke already the second part is there and we are really excited to see the trailer. I think Tiger Shroff is I think Tiger is superb, Ananya and Tara are coming in this film. I think me, Alia and Sid, I think equally proud and happy. कभी ऐसा मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं एक फिल्म करूंगा और उसका sequel बनेगा इतना जल्दी वो भी It feels like बहुत जल्दी actually 6 साल हो गए but it feels like very क्योंकि हमें अभी तक लोग student बुलाते हैं तो शायद इसके बाद वो नहीं मुझे लगता है वो कभी जाएगा नहीं पर you never know in 3 we might go back to school Thank you guys. Guys, wait. He's been a second. Are you? I'm very happy. I've answered this question before. Thank you. They wanted to fight. Thank you. Come. He asked one. Thank you. A lot, but he asked a hard one. Yeah.